बहुत बड़ी अचीवमेंट है हमारे भारत देश के लिए। बहुत गौरवशाली दिन है कि हम नाटो नाटो गाने को मिला है और एलिफेंट विस्पर्स नाम की जो डॉक्यूमेंट्री है उसको मिला। इससे पहले सत्यजीत रे साहब को, भानु अथैया जी को और AR रहमान साहब को मिला था। तो ये साल हमारे लिए बहुत बेहतरीन है। जय भारत। आपके फैंस को क्या बोलोगे? अपना ये प्रेम, ये मोहब्बत बरकरार रखिए, 8 साल तक रखिए, आगे भी रखिए। हमारी कोशिश रहेगी और भी अच्छा कंटेंट लाने की।